मैंने आप सबको बहुत सारी शायरी मुक्तक ये सब सुनाई। अब मैं आपको अपनी माँ पर लिखी हुई कविता सुनाने जा रही हूँ। सुनिएगा। माँ सृष्टि का आधार है। माँ का हम सबके जीवन में अतुलनीय योगदान है, लेकिन माँ को हम शब्दों में परिभाषित कैसे करें, शब्द कम पड़ जाएंगे। माँ पर लिखी हुई कविता मैं आप सबके समक्ष प्रस्तुत करती हूँ। माँ कैसे परिभाषित करूँ तुम्हें मैं शब्दों में, माँ कैसे परिभाषित करूँ तुम्हें मैं शब्दों में, वे शब्द बने नहीं माँ जो तुम्हें परिभाषित कर पाए, वो शब्द बने नहीं माँ जो तुम्हें परिभाषित कर पाए। तुम्हें ममता की मूरत कहूँ, तुम्हें ममता की मूरत कहूँ, या कहूँ त्याग की प्रतिमा, या कहूँ त्याग की प्रतिमा। तुम्हें स्नेह का सागर कहूँ, तुम्हें स्नेह का सागर कहूँ, या कहूँ पावन गंगा, या कहूँ पावन गंगा। माँ कैसे बांधूँ तुम्हें शब्दों में, तुमने नहीं बांधा किसी बंधन में, हरदम हर पल रही साथ खड़ी, हरदम हर पल रही साथ खड़ी। माँ कैसे परिभाषित करूँ तुम्हें मैं शब्दों में, वे शब्द बने नहीं माँ जो तुम्हें परिभाषित कर पाए। तुम्हें श्रद्धा की देवी कहूँ, तुम्हें श्रद्धा की देवी कहूँ, या कहूँ अमृत की सहस्त्रधार, या कहूँ अमृत की सहस्त्रधार। तुम्हें शीतल छाव कहूँ, तुम्हें शीतल छाव कहूँ, या कहूँ प्रेम की मधुर बयान, या कहूँ प्रेम की मधुर बयान। माँ कैसे बांधूँ तुम्हें शब्दों में, तुमने नहीं बांधा किसी बंधन में, हरदम हर पल रही साथ खड़ी, हरदम हर पल रही साथ खड़ी। माँ कैसे परिभाषित करूँ तुम्हें मैं शब्दों में, माँ कैसे परिभाषित करूँ तुम्हें मैं शब्दों में, वो शब्द बने नहीं माँ जो तुम्हें परिभाषित कर पाए। तुम्हें प्रदीप्त ज्योति कहूँ, तुम्हें प्रदीप्त ज्योति कहूँ, या कहूँ चंद्र की सुंदर आभा, या कहूँ चंद्र की सुंदर आभा। तुम्हें उत्तम संस्कार कहूँ, तुम्हें उत्तम संस्कार कहूँ, या कहूँ संस्कृति की परिभाषा, या कहूँ संस्कृति की परिभाषा। माँ कैसे बांधूँ तुम्हें शब्दों में, तुमने नहीं बांधा किसी बंधन में, हरदम हर पल रही साथ खड़ी, हरदम हर पल रही साथ खड़ी। माँ कैसे परिभाषित करूँ तुम्हें मैं
शब्दों में वे शब्द बने ही नहीं माँ जो तुम्हें परिभाषित कर पाए। तुम्हें सृष्टि का आधार कहूँ, तुम्हें सृष्टि का आधार कहूँ, या कहूँ सपनों का संसार, या कहूँ सपनों का संसार। तुम्हें सर्वोत्तम तीर्थ कहूँ, तुम्हें सर्वोत्तम तीर्थ कहूँ, या कहूँ साक्षात देवी अवतार, या कहूँ साक्षात देवी अवतार। माँ कैसे बांधूं तुम्हें शब्दों में, तुमने नहीं बांधा किसी बंधन में। हरदम हर पल रही साथ खड़ी, हरदम हर पल रही साथ खड़ी। माँ कैसे परिभाषित करूं तुम्हें मैं शब्दों में, वे शब्द बने ही नहीं माँ जो तुम्हें परिभाषित कर पाए। वे शब्द बने ही नहीं माँ जो तुम्हें परिभाषित कर पाए। बहुत दोस्तों, अगली कविता जो मैं आप सबके समक्ष प्रस्तुत करने जा रही हूँ उसका शीर्षक है कभी दिल ने भी कुछ कहा होगा। दोस्तों, प्रेम एक ऐसा भाव है जो कि सबके जीवन में किसी न किसी रूप में मौजूद है। प्रेम के बगैर जिंदगी की कल्पना हम कर ही नहीं सकते, वो अधूरी सी है। तो प्रेम पर लिखी हुई मैं अपनी कविता आप सबके समक्ष प्रस्तुत करती हूँ, सुनिएगा। कभी दिल ने भी कुछ कहा होगा, कभी दिल ने भी कुछ कहा होगा, तुम्हारी धड़कनों ने भी सुना होगा, तुम्हारी धड़कनों ने भी सुना होगा। कभी किसी की सौम्य सादगी ने तुम्हारे मन को मोहित किया होगा, कभी किसी की सौम्य सादगी ने तुम्हारे मन को मोहित किया होगा, कभी किसी मृदुल अंतर मन से तुम्हारा कोमल मन बंधा होगा। कभी दिल ने भी कुछ कहा होगा, तुम्हारी धड़कनों ने भी सुना होगा। कभी किसी की मोहक मुस्कान ने, कभी किसी की मोहक मुस्कान ने तुम्हारे अंतःकरण को छुआ होगा, कभी किसी की मोहक मुस्कान ने तुम्हारे अंतःकरण को छुआ होगा, कभी किसी की हृदय की पावनता ने तुम्हारी रूह का स्पर्श किया होगा, कभी किसी हृदय की पावनता ने तुम्हारी रूह का स्पर्श किया होगा। कभी दिल ने भी कुछ कहा होगा, तुम्हारी धड़कनों ने भी सुना होगा। कभी किसी की मौन अधरों ने, कभी किसी की मौन अधरों ने तुमसे बहुत कुछ कहा होगा, कभी किसी की मौन अधरों ने तुमसे बहुत कुछ कहा होगा। उसके अनकहे जज्बातों को दिल ने चुपके से सुना होगा, उसके अनकहे जज्बातों को दिल ने चुपके से सुना होगा। कभी दिल ने भी कुछ कहा होगा, तुम्हारी धड़कनों ने भी सुना होगा।
कभी किसी के निश्चल आंसुओं ने, कभी किसी के निश्चल आंसुओं ने तुम्हारी आंखों को नम किया होगा। कभी किसी के निश्चल आंसुओं ने तुम्हारी आंखों को नम किया होगा। एक बार ही सही लेकिन, एक बार ही सही लेकिन बेशक तुमने भी प्यार तो किया होगा। एक बार ही सही लेकिन बेशक तुमने भी प्यार तो किया होगा। बहुत बहुत शुक्रिया।